आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून बेटा। बस गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून बच्चा। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। बोलो हिमांशु, आप सवेरे की क्या? आई रीजॉइन। हाँ you were not there in the morning class Himanshu, why is it so? Good afternoon beta. Good morning ma'am. Good. It is good afternoon now. The sun is overhead. Yes. Good afternoon, ma'am. चलिए हम लोगों ने good afternoon बच्चे हम लोगों ने कहाँ पे छोड़ा था क्लास? ma'am. Good afternoon. Yes. Ma'am, हमने question हाँ? One question was left. One ma'am, history question answered. हाँ, one last question was left. And that was it was why did political leaders differ sharply over the question of separate electorates? Enough? Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Excuse me, ma'am. Yes, beta. Gargi, you are not clear. Can you be a little louder? Ma'am, any map from chapter 1 history is included? Nahi beta, there is no chapter for no map for chapter 1. You have just 9 places to mark for history chapter 2, that is nationalism in India. For history, only these 9 places that we have done will come, and please do them. You just try to by heart them so that even when you are sleeping or if your eyes are not open, you are told to mark something, you can mark it. Have a practice in such a manner. Right? Yes, ma'am. Right? Ma'am. Yes. Akansha was not there in the morning and Himanshu was not there in the morning, right? Yes, ma'am. Akansha Saxena? Yes, ma'am. All fine? Yes, ma'am. Okay. So, who is going to answer the last question? Batao, bacha, kaun dega? Huh? May I try? Yes, beta. Ma'am, the answer could be as follows. The political leaders differ sharply over the question of separate electorates due to the difference in their social backgrounds. The leaders of minority caste, such as Dr. B.R. Ambedkar and the leaders of Muslim League, wanted separate electorates, while the leaders like Gandhi ji referred for reserved constituency in case of separate electorates. You were not very clear. Ma'am, may I try? Yes, Padmi. Ma'am, there was a sharp political leaders differ sharply over the question of separate electorates. For example, Dr. B.R. Ambedkar, who organized the Dalits into depressed class, believed that separate electorates for Dalits would slow down the process of their integration into society. Right. Ambedkar ultimately accepted Gandhiji's position. It gave the depressed class reserved seats in provincial and central legislative councils, but right, they were to be voted in by the general electorate. Also, ma'am, Muhammad Ali Jinnah, one of the leaders of the Muslim League,
was willing to give up the demand for separate electorates if Muslims were assured reserved seats in the Central Assembly. Right. Right. Very good. See, both the leaders, both the communities which were there, they had their own concern of having a separate electorate. But Gandhiji had his own, you know, way of convincing them that by asking for a separate electorate, they will be completely dividing the country. Right? Right? Yes, ma'am. Ma'am, separate electorate means that they will have separate elections. Separate electorate means कि उनका उनके इलेक्शन उनके जो इलेक्शन प्रोसेस सब अलग होंगे मतलब जो चलेगा देश में उससे अलग होगा उनका मुस्लिम्स का एक अलग इलेक्टोरेट होगा उनकी उनके ओके मैम तो ये चीज गांधी जी को लगा कि भाई ऐसा अगर होगा तो इट विल डिवाइड द कंट्री प्लस जो आपके इमोशंस एंड सेंटीमेंट्स है वो भी डिवाइड हो जाएंगे जब आपके आपका अलग इलेक्टोरेट बन जाएगा तो आपको बाकी लोगों से मतलब ही नहीं रहेगा ठीक है यस मैम I am reading out this answer. If you want to write, you can write it. Or if you will tell, I'll share it also. If you want to write the one that Pavni has told, that is also correct. Right? Now see, leaders like B.R. Ambedkar demanded separate electorates because of the reasons that... Sorry. Because they felt that political empowerment would resolve their social issues. What were the social issues with Dalits? We all know that they were not given dues, like they had no participation in the public life. They were not given access to the public facilities which were there. So that is why they felt that political empowerment would resolve their social issues. Secondly, at the same time, Gandhiji also felt, he expressed his fear that it would create a gap in the society and slow down the process of unity. And when we talk of the Jinnah's this thing, leaders of minority group like M.A. Jinnah feared that Hindu majority may dominate Muslim minority and submerge their culture and identity. Congress dominated by Hindu Mahasabha was opposed to such a demand. ये पूरा ये book में as it is लिखा हुआ है आपके ठीक है? Yes, ma'am. Right? कारगी आपने यही पढ़ा था क्या बेटा? Yes, ma'am. बट आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर नहीं थी कुछ समझ नहीं आ रहा था हमको चलिए विद दिस वी आर ओवर विद दिस चैप्टर शैल आई गिव यू सम एडिशनल क्वेश्चंस फॉर दिस यस मैम हाँ यस मैम चलिए मैम तो हम करते हैं लास्ट के पेजेस से शुरू ठीक है लास्ट के टॉपिक से अगर हम शुरू करते हैं तो एक क्वेश्चन बनता है आपका बेटा पहले तो आप एक आप ये तीन क्वेश्चंस लिखो जो कि आपके हॉट्स वाले हैं हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल वाले हैं राइट यस मैम I am writing. Shall I write it down on the this whiteboard? Yes, ma'am. Yes, ma'am. You can dictate. Easy for you to. Yes, beta. Okay. Can you see the screen? Yes, ma'am. चलिए इधर हम लिखते हैं आ गया व्हाइट बोर्ड कैन यू सी द व्हाइट बोर्ड नाउ यस मैम यस चलिए क्वेश्चन नंबर वन है आपका इन व्हाट वेज द सी डी एम ये है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ठीक है was different from the
from the earlier movements. Done? Yes, ma'am. Okay. Next is? Yes, ma'am. Muslim. Do we have any option of mic in the laptop? Yes, ma'am, we have. Like on speaking, it writes automatically. So, kahan se hum usko use kar sakte hain? Can you tell? Chalo, let it be. Muslim. Political or PO कर दें इसको Muslim political organizations. Are these questions given? These questions are not given. I am giving it to you. They are not there in the book. These are okay. In the lines. There are certain lines in between the chapter where it is written, and from there only this has been picked up as a question. Muslim okay, political organizations. इसको हम ऐसा कर देते हैं. POL.org. ये अब ठीक है. मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ये क्लियर है? Yes, ma'am. Yes, ma'am. ठीक है. इन इंडिया वर ल्यूकवार्म इन देयर रिस्पॉन्स response to the CDM give reasons. Question is, you have to put this in inverted commas. Muslim political organizations in India were lukewarm in their part response to the civil disobedience movement. Give reasons. Then the last, next question is, analyze the role of merchants and the industrialists. Industrialists in the CDM. Analyze the role of merchants and the industrialists in the CDM. ये आपका बोर्ड्स में दो बार आ चुका है. ठीक है. राइट प्लस देन यू हैव अ वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन. एक जनरल क्वेश्चन हम आपसे पूछे, हमें आप आंसर दीजिएगा. ये क्वेश्चन लिख लिया आप लोगों ने बेटा? यस मैम. यस मैम. चलो चलो आप हमें एक क्वेश्चन बताओ, आंसर बताओ कि विच बेसिक ह्यूमन राइट डिड द ब्रिटिश वायलेट इन जलियांवाला बाग मैसेकर. Which basic human right did the British violate in Jallianwala Bagh massacre? ये आपका value based right to live. Right to live with dignity. Right to live with dignity. Naib Gargi ये नहीं था. Right to live with dignity. This right was violated.
ठीक है. जब हम ये अभी पामी ने तो पूछा था मिलिट्री मार्शल लॉ क्या होता है ना. तो मार्शल लॉ में ये सारे फ्रीडम जो है हमारे सब खत्म हो जाते हैं, ये हमारे सिविक राइट्स जो है वो सब सस्पेंड हो जाते हैं. ठीक है मैम. इवन द राइट टू लिव. नहीं नहीं राइट टू लिव नहीं. राइट टू लिव तो फंडामेंटल राइट, ये तो वो राइट है जो कि कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन अपने सिटीजन्स को देता ही देता है. बट जो आपके जैसे गैदरिंग होना, एसोसिएशन फॉर्म करके घूमना या क्राउड में घूमना, दीज काइंड ऑफ राइट्स आर सस्पेंडेड. ठीक है ओके मैम. ओके नाउ कम टू दीज क्वेश्चंस दैट आई हैव गिवन यू. कैन यू टेल हाउ द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वाज डिफरेंट फ्रॉम द अर्लियर movements that were launched? May I? Yes, Naina. Ma'am, in other movements like non-cooperation and etc., people were asked, like they were not united and they were also very, many groups felt alienated also in that movements, but in civil disobedience movement, all Indians cooperated and they were united to refuse all the foreign goods and the refusal of the British government was done. Okay. Any other point? Ma'am, may I tell? Yes, Aiza. Ma'am, in the civil disobedience movement, there was less participation of Muslims, whereas in non-cooperation movement, there was a greater participation of Muslim. नहीं वो ये तो आप हमें बता रहे हो कि कैसे नॉन कोऑपरेशन सिविल डिसोबीडियंस से अलग था. हम ये कह रहे हैं कि जितने भी मूवमेंट्स लॉन्च हुए बाय द इंडियंस उसमें सिविल डिसोबीडियंस बाकी मूवमेंट से जो अर्लियर मूवमेंट जो लॉन्च हुए थे. यस आई गॉट इट बेटा. सी इवन द राइट टू एक्सप्रेशन वॉज ऑल्सो टेकन अवे. क्योंकि भाई जब देखो ऐसा होता है ना, ये शायद हमने आपको क्लास 8th में बताया था कि जब भी मार्शल लॉ या जब भी प्रेसिडेंट रूल इम्पोज किया जाता है या जब भी वॉर हो जाती है या कोई इमरजेंसी की सिचुएशन आती है तो उसमें ड्यूरिंग दीज कंडीशंस, ये कंडीशंस हैं जब आपके सारे राइट्स जो हैं वो सस्पेंड हो जाते हैं सिविल राइट्स. तो सिविल राइट्स में जो भी आपका जैसे फॉर्मिंग एसोसिएशन हुआ, फिर भाई बाहर निकलने की आजादी मूवमेंट वाला जो पार्ट है, एक्सप्रेशन वाला जो पार्ट है, ये सब खत्म हो जाता है. ठीक है क्योंकि आपको हमें नहीं पता है कि कौन क्या क्या कब बाहर जाके किस तरीके की बात बोलेगा कि भाई जनता जो है वो भड़क जाए किसी चीज को लेके. ऑलरेडी इमरजेंसी चल रही है और ज्यादा जो है सिचुएशन जो है वो एडवर्स हो जाए. ठीक है बेटा. चलो बेटा द क्वेश्चन इज, माय क्वेश्चन इज कि कैसे सिविल डिसोबीडियंस अर्लियर मूवमेंट से अलग था. तो जैसे नैना ने दो पॉइंट्स दिए वो ठीक है, वी अग्री टू दैट ऐसा. बट आप जो बता रहे हो ना वो आप डिफरेंस बता रहे हो कि नॉन कोऑपरेशन में ये पार्टिसिपेशन. आप ये बताओ कि कोई चुनिंदा 3 या 4 ऐसे बेसिक फैक्ट्स जो आपको लगता है कि सिविल डिसोबीडियंस अलग था बाकी मूवमेंट से. जैसे नैना ने एक बताया, नैना आपने जो पहला पॉइंट बताया था क्या बताया था, प्लीज इफ यू कुड रिपीट. Ma'am, first point was that in many other movements, many groups felt alienated, but in the civil disobedience movement, all Indians were united and cooperated. नहीं ऐसा alienated वाला बहुत ज़्यादा तो नहीं होगा. उसका reason ये था कि civil disobedience was also open for everyone and non-cooperation was also open for everyone. दोनों में participation was less. हाँ पार्टिसिपेशन की बात हम नहीं करते. पार्टिसिपेशन तो देखो ऐसा था कि अगर आप पार्टिसिपेशन की बात करो तो फिर बहुत सारी चीजें आपको कैलकुलेट करनी पड़ेंगी इसके अंदर. अगर हम बात करते हैं सिविल डिसोबीडियंस की कैसे वो डिफरेंट था, तो अगर आप देखो तो सिविल डिसोबीडियंस का जो वो था एम जो था और जो अंडरस्टैंडिंग थी वो बहुत ही अलग तरीके से इनिशिएट करी गई थी. सिविल डिसोबीडियंस में कम्प्लीटली जो ब्रिटिश रूल था उसको कम्प्लीटली डिफाई करने की बात करी गई थी. नॉन कोऑपरेशन में ऐसा कुछ भी नहीं था. ठीक है और जो उसका एम था, एम वॉज टू गेट बैक सर्टेन राइट्स, जो कि जैसे आपका सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग जो है कम्प्लीटली खत्म कर दी गई थी बाय द
बाय नॉर्मल ह्यूमन पर्सन बाय द नॉर्मल सिटीजंस. उन्होंने कहा कि जो भी मैन्युफैक्चर करेगा उसको जो है पनिशमेंट मिलेगी. तो ये चीज कुछ ऐसी थी जो कि लोगों को लगा, जो कि गांधी जी को लगा कि गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए. जो चीज हमें नेचुरली मिल रही है उसके लिए हम अननेसेसरी टैक्स क्यों दें और क्यों जो है हम उसके लिए पैसा पे करें फालतू का जो हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जा रहा है. ठीक है, नॉन कोऑपरेशन में ऐसा नहीं था. दूसरा दैट वे Ma'am, like you said, no, that why they would pay taxes in our to make salt. So, like in our country only, why should we give such taxes? We are part of the country. We are the ones who originally belong to the country, but the ones who are outsiders, they are imposing these kind of taxes on us, which is completely unjust, unjustified, right? Yes. Then second thing you can write that see non-cooperation was about Swaraj. Yes, ma'am. है ना? But yes, ma'am. Non-cooperation was to attain Swaraj, but the civil disobedience was complete independence, complete control of the Indians over the administration. ठीक है? तो ये basic, ये difference था. ठीक है? Yes, ma'am. अब अगर आपको याद हो हमने ये पढ़ा था कि नॉन कोऑपरेशन में एक मिनट somebody has written something, let me read out. In other movements, the people were asked not to cooperate with the government, whereas in civil disobedience, people were asked to do. ठीक है, ये बात ठीक है, but इसमें हम ये कह सकते हैं बेटा कि अगर आप बात करते हो सिविल डिसोबीडियंस की तो सिविल डिसोबीडियंस एक मास मूवमेंट था. जैसे नॉन कोऑपरेशन को अगर हम देखते हैं तो हमने पढ़ा है कि नॉन कोऑपरेशन जो था वो अलग अलग कम्युनिटीज के लिए, अलग अलग ग्रुप्स के लिए अलग अलग मायने रखता था. भले ही वो प्लांटेशन वर्कर्स हों, चाहे वो आपके ट्राइबल रिवोल्ट्स हों, ट्राइबल ग्रुप्स हों जो फॉरेस्ट में फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, चाहे वो आपके ये पीजेंट्स ही क्यों ना हो. ठीक है, इन सबका एक अलग मोटिव था इनके पीछे. ठीक है, बट जो आपका सिविल डिसोबीडियंस था वो एक मास मूवमेंट था जिसमें कि वायलेंट मेथड्स को कम्प्लीटली अलग हटा दिया गया था और लोगों ने सत्याग्रह पे इंसिस्ट करा था, जबकि नॉन कोऑपरेशन में ऐसा कुछ नहीं था. ठीक है? यस मैम. ठीक है, और एक चीज हम और ये भी बोल सकते हैं कि जो हमारा नॉन कोऑपरेशन था इट टर्न्ड वायलेंट इन द एंड, वेरस सिविल डिसोबीडियंस में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था. सिविल डिसोबीडियंस में जो वायलेंस था दैट वॉज कम्प्लीटली फ्रॉम द ब्रिटिश गवर्नमेंट. इंडियंस डिड नॉट इन्वॉल्व देमसेल्व्स इन द वायलेंट एक्टिविटीज ड्यूरिंग द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. राइट? यस मैम. यस मैम. राइट, चलिए और कौन सा क्वेश्चन था हमारा, विच वॉज द थर्ड क्वेश्चन? Second question. It was about the lukewarm response of the Muslim political organizations in the civil disobedience. Can we have Akansha answering this question? Akansha? Ma'am, today a lot of network issue. ये तो क्या सबके साथ हो रहा है, आज मेरे साथ भी हो रहा है. दो टचवुड जूम मीटिंग में नहीं हो रहा है, वो मोबाइल से मैसेज सेंड करने में बहुत दिक्कत हो रही थी. जो आप लोगों को लिंक शेयर करना होता उसमें लेट हो रहा था आज. ओके, यस, कैन वी हैव जुजान आंसरिंग दिस क्वेश्चन. गार्गी बोलो. मैम, आई हैव रिटन माय आंसर इन द चैट बॉक्स. ओके, लेट मी सी. हाँ, बाय द टाइम आई एम रीडिंग आउट कैन वी हैव. ओके, कैन वी हैव Samarth answering. हाँ गार्गी, बिल्कुल सही है. हाँ बिल्कुल परफेक्ट आंसर, वेरी गुड. शैल आई रीड आउट व्हाट गार्गी हैज रिटन?
Yes, ma'am. देखो बेटा, first point what she has written is after decline of non-cooperation movement, Muslims felt alienated. Why Muslims felt alienated? Can you tell any? Can anybody tell the reason, Pranjal? Pranjal? None, because they need their own alliance. They want their own. अरे बेटा, वो alienated वो इसलिए feel कर रहे थे ना. Anybody else who would answer this question, Jigyasa? Why Muslims felt alienated after the decline of NCM? मैम, हम क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बोल दें पूरा? नहीं, पहले आप हमें इसका आंसर बताओ ना. वो तो बात सही है, पर आप हमें इसका आंसर बताओ कि क्यों वो एलिनेटेड फील कर रहे थे मुस्लिम्स. ऐसा क्या हो गया था? मैम नहीं आए. यस पावनी, मैम जी, मुस्लिम्स फेल्ट एलिनेटेड विद द कांग्रेस बिकॉज़ फ्रॉम द मिड 1920s the Congress was more involved with Hindu groups like Hindu Mahasabha. अच्छा, इसका main reason देखो बेटा ये होगा. इसका सबसे बड़ा reason ये था कि non-cooperation was initiated in collaboration with the Khilafat movement. ठीक है, जब Khilafat movement was on but non-cooperation was withdrawn, तो उनको लगा कि मतलब जो हिंदूज हैं वो मुस्लिम्स को सपोर्ट नहीं करना चाहते हैं. इनिशियली उन्होंने लॉन्च तो कर दिया, बट देन वो उनका पर्पस सॉल्व हुए बगैर ही नॉन कोऑपरेशन को विथड्रॉ कर लिया गया. तब उनको लगा कि शायद हमें जो है कोई भी किसी भी तरीके का जो है कोऑपरेशन नहीं मिल रहा है फ्रॉम द हिंदूज टू इनिशिएट द टू गो अलोंग विद द नॉन विद द खिलाफत मूवमेंट. ठीक है, दिस वॉज वन रीजन वाई दे फेल्ट एलिनिएटेड. ठीक है, क्लियर. सेकंड पॉइंट गार्गी हैज रिटन, सेकंड पॉइंट यू हैव रिटन दैट कांग्रेस अपीयर्ड टू बी मोर ओपनली एसोसिएटेड टू द हिंदू रिलीजियस ग्रुप्स. हाँ, ये भी एक कारण था, इसीलिए वो उनका रिएक्शन बहुत यूकॉम था. देन कम्युनल राइट्स, दे वर्सेड द सिचुएशंस. बिल्कुल, जो भी सिचुएशन थी उस टाइम पे कम्युनल राइट्स ने उसको और खराब कर दिया था. दूसरा, ऑफकोर्स दे हैड दिस फियर, उनको लगता था कि भाई वो माइनॉरिटी में है तो कहीं ऐसा ना हो कि जब देश आजाद हो जाएगा, जब ये जो मूवमेंट्स लॉन्च करने के बाद अगर हिंदूज को सक्सेस मिला तो कहीं ऐसा ना हो कि उनको देखा ही ना जाए और सारे के सारे जो इम्पोर्टेंट पोजिशंस हैं इन द गवर्नमेंट गोज टू द हिंदूज. देन सस्पिशन एंड डिस्ट्रस्ट. ठीक है, नॉन कोऑपरेशन की डिक्लाइन की वजह से ऑफकोर्स डिस्ट्रस्ट जो है वो पैदा हो गया था. और सबसे बड़ी बात पता है क्या थी बेटा? मैम क्या थी? सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि जो भी चीजें इनिशिएट होती थी एज मूवमेंट्स, वो कहीं ना कहीं जाके विड्रॉ कर ली जाती थी. जैसे सिविल डिसोबीडियंस में मुस्लिम्स का पार्टिसिपेशन था, जिसे कुछ लोगों ने तो बहुत इंथुजियास्टिकली पार्टिसिपेट करा, बट जब सिविल डिसोबीडियंस को कॉल ऑफ कर दिया तो उन्हें लगा कि भाई मतलब ये क्या तरीका है, मतलब एक बार आप लॉन्च करते हो, एक बार आप उसको सस्पेंड करते हो, फिर आप रीलॉन्च करते हो. तो इस रीलॉन्चिंग में, जैसे इनिशियली जब सिविल डिसोबीडियंस लॉन्च हुआ था तब तो मुस्लिम्स का पार्टिसिपेशन था, तब उनका कुछ एक वो होता है ना जिसको ट्रस्ट कहते हैं कि भाई उन्हें लगा कि हाँ अब शायद कुछ हो सकता है. बट जब उसको कॉल ऑफ कर दिया गया बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज गांधी जी अग्रीड टू गो फॉर द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, तब मुस्लिम्स को लगा कि भाई ये चीज गलत है, मतलब आप ऑफ ऑन कर रहे हो और कहीं पे भी आप चीजों को सक्सेसफुल नहीं होने दे रहे हो. भाई जो भी डिमांड्स रखी गई थी या जो भी जिन चीजों को इनिशिएट करके रखा गया था वो चीजें कहाँ फुलफिल हो पाई, वो फुलफिल नहीं हो पाई. इसी वजह से जो है जब सेकेंड टाइम रीलॉन्च हुआ उस टाइम पे ये सारी सिचुएशन जो है वो एग्जिस्टेंस में आई. जैसे जो रिलीजियस ग्रुप्स थे, हिंदू रिलीजियस ग्रुप्स में हिंदू महासभा वगैरह का बहुत ज्यादा डोमिनेंस था. दूसरा, जो आपका जो राइट्स थे, जो कम्युनल राइट्स थे, उनकी वजह से भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट हो रही थी. उसका कारण ये था ना कि भाई डोमिनेंस स्टेटस का वो दे दिया गया था और ये कहीं ना कहीं इनिशिएट कर दिया गया था कि भाई पार्टीशन होगा, मतलब ये कह दिया गया था कि ठीक है हिंदू और मुस्लिम दो स्टेट्स बन जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे. तो कुछ इसकी वजह से भी लोगों में जो है एक जो वो ट्रस्ट वाली जो पोजिशन थी वो खत्म हो गई थी. ठीक है,
Okay, ma'am. Yes, ma'am. Right, class? Okay. Coming to the next question. Analyze the role of merchants and the industrialists in the civil disobedience movement. Can we have Himanshu answering? I'm finding out. Okay. What about Raghav? Puneet? I'm finding. Ma'am, may I? Yes, Pavli. Ma'am, this is on page number 66. Mm-hmm. Merchant and industrialists were keen on expanding their business. They reacted against colonial policies that restricted business activities. Second, they wanted protection against imports of foreign goods and a rupee sterling foreign exchange ratio that would discourage imports. They also formed the Indian Industrial and Commercial Congress in 1920 and the Federation of Indian Chamber of Commerce and Industries in 1927. ठीक है, to some extent हम कह सकते हैं, काफी हद तक. Where did you say this is given on which page number? Ma'am, page number 66, first paragraph. 66, third paragraph. हाँ जी मैम, फर्स्ट पैराग्राफ. ठीक है, इसमें एक पॉइंट हम ये लिख सकते हैं कि एनीबडी एल्स फॉर द सेम आंसर. Okay, Himanshu has written. The industrialist criticized colonial control over the Indian economy and supported the civil disobedience movement. हाँ बिल्कुल बेटा, जब फर्स्ट स्टेज, जब आपका जब फर्स्ट टाइम व्हेन सिविल डिसोबीडियंस वाज लॉन्च्ड, उस टाइम पे मर्चेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे दे वर इन फुल सपोर्ट ऑफ द सिविल डिसोबीडियंस. ठीक है, दूसरा they were also giving them financial assistance and they refused to buy any imported good. ठीक है, ये तो आपका first stage of civil disobedience में हुआ. फिर बहुत सारे जो business class था, they saw Swaraj, you know, at that time when colonial restrictions on business would no longer exist and trade and industry would flourish without constraints. ये same line book में लिखी हुई है आपकी. ठीक है, देखिए यहाँ पे है ये, ऑल बिजनेसमैन केम टू सी स्वराज एज अ टाइम व्हेन कॉलोनियल रिस्ट्रिक्शंस ऑन बिजनेस वुड नो लॉन्गर एग्जिस्ट एंड ट्रेड एंड इंडस्ट्री वुड फ्लरिश विदाउट कॉन्स्ट्रेंट्स. ठीक है, दूसरा इन्होंने बोला कि भाई जब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब फेल हो गई तो उसके बाद क्या हुआ. आफ्टर द फेलियर ऑफ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बिजनेस ग्रुप्स वर नो लॉन्गर यूनिफॉर्मली एंथुजियास्टिक. They were apprehensive of the spread of militant activities and worried about prolonged disruption of business as well as of the growing influence of socialism amongst the young member of the Congress. ठीक है, right class? Yes ma'am. ये बस इतना ही आप लिख लो, वो sufficient है हमारे लिए. ठीक, initially उन्होंने enthusiasm show करा, but जब वो उसको call off कर दिया और फिर जब relaunch हुआ तो relaunch जब हुआ वो तब हुआ था क्योंकि आपका राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो फेल हो गई थी. वो फेलियर के बाद उन्हें लगा कि भाई अब जो है ज्यादा दिक्कतें आएंगी, तो इसलिए जो है दे नेवर वांटेड टू बी पार्ट ऑफ सिविल डिसोबीडियंस व्हेन इट वाज री लॉन्च्ड. डन? यस मैम. यस मैम. चलिए, एनीथिंग एल्स? नो मैम. बेटा ये क्वेश्चन है ना, some of the Muslim political organizations, it is given on page 68, last second last paragraph. Some of the Muslim organizations in India were lukewarm in their response to the civil disobedience movement. Explain why or give reasons.
फर्स्ट टू लाइन्स है, ठीक है, और पूरा आंसर यहीं पे दिया हुआ है. ठीक बेटा, ये तो सिर्फ कुछ क्वेश्चंस हैं. पूरे बुक में एज आई टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो, एनी लाइन एनी वेयर फ्रॉम दे कैन गिव यू अ क्वेश्चन. बस आपको पता होना चाहिए कि उस पर्टिकुलर पैराग्राफ में जहां से उन्होंने वो लाइन उठाई है उस पैराग्राफ में क्या था एज अ क्वेश्चन. ठीक है? यस मैम. चलिए. यस मैम. देन एनीथिंग एल्स दैट यू पीपल वांट टू नो? यस मैम. एनी डाउट्स? नो मैम. नो मैम. तो एक जल्दी से रैपिड फायर खेले इसमें 3 मिनट्स में. यस मैम. यस मैम. ये मैप मैप वाला क्वेश्चन है, उसमें से हम पूछेंगे, आप हमें प्लेस बताओगे. ठीक है? ओके. दिस इज फॉर मोहित. मोहित आर यू देयर इन द क्लास? दोज हु आर नॉट रिस्पॉन्डिंग दे मे वेट आउटसाइड. मोहित आर यू देयर? नहीं. चलो तो डू वी हैव राघव इन द क्लास? यस मैम. हाँ जी. ये हमें बताइए, नेम अ प्लेस वेयर सेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस वाज हेल्ड इन सितंबर 1920. प्लेस वेयर सेशन ऑफ कांग्रेस वाज हेल्ड इन सितंबर 1920. कैन यू टेल? Do you know the answer? No? Okay, no. Can we have Samarth telling the answer? Ma'am, please repeat the question. Place where session of Indian National Congress was held in September 1920. Ma'am, Kolkata, West Bengal. It was in Kolkata, 19th, West Bengal. Very good. Then, Puneet. Name the place associated with, name the city where Jallianwala Bagh massacre happened. Name the city where Jallianwala Bagh. Amritsar in Punjab. Very good. Amritsar in Punjab. Place in Gujarat where Gandhiji violated the salt law. Place in Gujarat where Gandhiji violated the salt law. Apurva Kohli. Sabarmati Ashram. No. Galat. Yes, ma'am. You all, those who know, they can tell. It was Dandi, Apurva Dandi, Sabarmati. Yes, ma'am, Dandi. Dandi, yes, ma'am, Dandi. Sabarmati se toh wo shuru hui thi, theek hai? Yes, ma'am. I'm confused, obviously. Koi nahi, koi baat nahi, koi baat nahi. Then, place where INC session was held in December 1920. Ma'am, may I? Ma'am, may I? Yes, Naina, Naina. Ma'am, is it Nagpur in Maharashtra? It is Nagpur in Maharashtra. Very good. Place of peasants satyagraha in Gujarat. Peasants satyagraha in Gujarat. Jujhar. Kheda. It was Kheda. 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 Very good. Kheda. Kheda. Very good. Where name the incident? Place associated with violent clashes during the non-cooperation movement. Chauri Chaura in Gorakhpur. And where is Gorakhpur? I'm Uttar Pradesh. Very good. Can you tell me the place where Satyagraha movement of indigo planters took place? Ma'am, Champaran in Bihar. Ma'am, Champaran in Bihar. Champaran in 1960. Very good. Very good. I'm in 1960. Then, how many questions? I think all are done.